अरे भाई भाई भाई, चलो देखते हैं इनमें से आज किसका घंटी बजने वाला है। मुझे लगता है आज मिस्टर बीस्ट की बैंड बजने वाली है। बेटा, मुझे देख के इग्नोर मत करना। अगर तुम मुझे सच्ची प्यार करती हो तो इस वीडियो को एक लाइक देना, मैं समझ जाऊंगा। और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना।